Z900 लेने का प्लान कर रहे हो? स्ट्रीट ट्रिपल के अंदर कुछ ऐसे कंपोनेंट्स दिखाता हूं जो आप Z900 में मिसिंग है, इसके अंदर अवेलेबल है। आ जाओ। पहला कंपोनेंट यहाँ आप देख पा रहे होगे, इसमें ब्रेम्बो के कैलिपर्स देखने के लिए मिलते हैं, जिसकी वजह से इसकी जो ब्रेकिंग परफॉर्मेंस है ना बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। एंड इसकी ब्रेकिंग परफॉर्मेंस की जितनी तारीफ करो उतनी कम है, क्योंकि जो पूरा सेटअप है ना वो उतना शानदार मिलता है। दूसरा, स्टील ब्लेडेड ब्रेक लाइन, जो कि जापानीज में हम कभी भी एक्सपेक्ट कर ही नहीं सकते। भाई साहब कह के दुखी हो चुका हूँ कि स्टील ब्लेडेड ब्रेक लाइन दे दो, ब्रेक लाइन दे दो, बट नहीं, हम तो रबड़ ब्रेक लाइन ही देंगे और अपने पैसे एक्स्ट्रा लगाएंगे ताकि हम हल्की ब्रेक लाइन लगाएं। ठीक है, ब्रेक लाइन बहुत शानदार है, स्टील ब्लेड। दूसरा, ब्रेम्बो की तरफ से आने वाला ही मास सिलेंडर आप देखने के लिए मिलेगा, जिसकी वजह से इसकी जो ब्रेकिंग परफॉर्मेंस है ना वो भाई इतनी शानदार है, जिसकी वजह से इसकी जो ट्रैक परफॉर्मेंस की, रोड परफॉर्मेंस की, हर तरह की परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा अल्टीमेट हो जाती है। चौथा फीचर की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो ऑल इन का सस्पेंशन। इसके अंदर आपको ऑल इन का सस्पेंशन देखने के लिए मिलेगा, जो कि इसकी राइड क्वालिटी को इतना ज्यादा शानदार कर देता है, इसकी मतलब लीन एंगल को इतना बढ़िया कर देता है कि आपको मजा आ जाएगा। 4 कंपोनेंट्स तो बता दिए हैं, बट ये 4 कंपोनेंट्स की प्राइस अगर आप सुनोगे ना तो ऑलमोस्ट 3 लाख